Hello children, welcome to ASA Education. Today we will do Ruling the Countryside from Our Past Part 3 book, Grade 8 CBSE. The company becomes the Diwan. On 12th August 1765, the Mughal Emperor appointed the East India Company as the Diwan of Bengal. 12 August 1775 mein Mughal Emperor ne East India Company ko बंगाल का दीवान बना दिया। The actual event most probably took place in Robert Clive's tent with a few Englishmen and Indians as witnessed। और ये जो सब कुछ हुआ, ये रॉबर्ट क्लाइव के टेंट के अंदर हुआ, जहाँ पर कुछ Englishmen और कुछ Indians as a witness मौजूद थे। But in the painting above, the event is shown as a majestic occasion taking place in a grand setting। अगर ये जो पेंटिंग दी हुई है इसको देख के लगे देखे तो ऐसा लगता है कि जैसे ये इवेंट जो है एक पूरे शाही अंदाज में हुआ है, बहुत बड़ी सेटिंग के साथ। द पेंटर वॉज कमीशन बाय क्लाइव टू रिकॉर्ड द मेमोरेबल इवेंट्स इन क्लाइव्स लाइफ। जो पेंटर थे उनको क्लाइव ने ऑर्डर दे रखा था कि तुम जो है जो भी क्लाइव की लाइफ से इवेंट रिलेटेड होगा, मेमोरेबल इवेंट होगा, उसको तुम रिकॉर्ड करोगे। द ग्रांट ऑफ दीवानी clearly was one such event in British imagination. और English company को दीवानी मिलना एक बहुत बड़ा event की तरह देखा जा रहा था। As Diwan, the company became the chief final administration of the territory under its control. अब दीवान बनने के बाद company जो है वो chief financial administrator बन गई थी उस territory की, और पूरा उसके under control में चीजें आने लग गई थी। Now it had to think of administering the land and organizing its revenue resources. अब उन्हें सोचना था कि किस तरह से वो जमीन को एडमिनिस्ट्रेट करें, रूल करें, या फिर क्या कहते हैं अपने जो रेवेन्यू रिसोर्सेज हैं, उनको किस तरीके से अब वो ऑर्गेनाइज करवाएं। This had to be done in a way that could yield enough revenue to meet the growing expenses of the company. अब ये इस तरीके से उनको सोचना था कि रेवेन्यू भी बहुत सारी कलेक्ट हो जाए, ताकि जो भी कंपनी के एक्सपेंसेस हैं, उनको प्रॉपरली जैसे खर्चा उठाया जा सके। A trading company had also to ensure that it could buy the products it needed and sell what it wanted। यहाँ तक कि जो ट्रेडिंग कंपनी थी उनको भी ये बात पूरी तरह से इंश्योर करनी थी, गारंटी करनी थी कि वो जो प्रोडक्ट्स खरीद लें, मतलब उनके पास इतना पैसा हो कि वो प्रोडक्ट्स को खरीद लें जो जरूरत है, साथ ही साथ उसको जो बेचना चाहती है उसको बेच भी सके। Over the years, the company also learned that it had to move with some caution. इतने सालों में कंपनी को ये भी समझ में आ गया था कि उन्हें जो भी कदम उठाना है वो सोच समझ के उठाना है। Being an alien power, it needed to pacify those who in the past had ruled the countryside and enjoyed authority and prestige. अब क्योंकि ये foreign power थे, बाहर से आए थे, तो इनको उन लोगों का भी ध्यान रखना था, उन लोगों को भी जैसे कहना चाहिए एक मनाना था जो लोग अभी तक कंट्री साइड में पहले से रूल कर रहे थे और जिनके पास पूरी अथॉरिटी और प्रेस्टीज थी। Those who had held local power had to be controlled, but they could not be entirely eliminated. अब जो लोग लोकल पावर चला रहे थे, जिनके पास अपनी ताकत थी लोकली, अब उनको भी कंट्रोल करना जरूरी था, पर उनको पूरी तरह से खत्म नहीं किया जा सकता था। How was this to be done? अब ये कैसे किया जाता? In this chapter, we will see how the company came to colonize the countryside, organize revenue resources, redefine the rights of people, and produce the crops it wanted. अब हम इस chapter में देखेंगे कि किस तरह से company ने जो countryside यानी जो गांव के इलाके थे, उनको किस तरह से colonize किया, किस तरह से उन्होंने revenue resources को organize करवाया, यहाँ तक कि जो लोगों की rights थी, उनको फिर दोबारा redefine किया और उन crops को उगाया जो कि वो चाहते थे। Revenue for the company. The company had become the Diwan, but it is still saw itself primarily as a trader. अब company क्योंकि Diwan बन चुकी थी, पर आज भी उसको अपने को जो वो मानती थी, वो एक trader की तरह मानती थी. It wanted a large revenue income, but was unwilling to set up any regular system of assessment and collection. वो चाहती थी कि बहुत बड़ी revenue income generate हो, लेकिन उसका ये मन नहीं था कि एक proper system set up किया जाए इस चीज को assess करने के लिए या कलेक्ट करने के लिए। द एफर्ट वॉज टू इंक्रीज द रेवेन्यू एज मच एज इट कुड, बट फाइंड बाय एंड बाय फाइन कॉटन एंड सिल्क क्लॉथ एज चीपली एज पॉसिबल।
उसका क्या एफर्ट था, वो क्या कोशिश कर रही थी कि ज्यादा से ज्यादा रेवेन्यू इंक्रीज किया जा सके और बहुत अच्छी क्वालिटी का कॉटन और सिल्क खरीदा जाए पर बहुत ही सस्ते दामों में। विद इन 5 years द वैल्यू ऑफ गुड्स बॉट बाय द कंपनी इन बंगाल डबल्ड। अब 5 साल के अंदर जो कंपनी बंगाल के अंदर गुड्स लेकर आई उसकी कीमतें दुगनी हो गई थी। बिफोर 1865 द कंपनी हैड परचेज गुड्स इन इंडिया बाय इंपोर्टिंग एंड गोल्ड एंड सिल्वर फ्रॉम ब्रिटेन। अभी 1865 से पहले तक क्या था कि कंपनी जो है वो इंडिया से गुड्स खरीदती थी और तब इंडिया से वो जो ब्रिटेन है वहां से गोल्ड और सिल्वर इंपोर्ट कराती थी। नाउ द रेवेन्यू कलेक्टेड इन बंगाल कुड फाइनेंस द परचेज ऑफ गुड्स फॉर एक्सपोर्ट। पर अब ये जो रेवेन्यू कलेक्ट हो रहा था बंगाल में इससे इतना पैसा आ रहा था कि एक्सपोर्ट के लिए भी गुड्स को परचेज किया जा सकता था। सून इट वॉज क्लियर दैट द बंगाल इकोनॉमी वॉज फेसिंग अ डीप क्राइसिस। धीरे धीरे ये बात साफ होने लग गई कि अब बंगाल जो की इकोनॉमी जो है वो थोड़ी सी क्राइसिस में आने लग गई, यानी परेशानी में आने लग गई थी। आर्टिसंस वर डेजर्टिंग विलेजेस सिंस दे वर बीइंग फोर्स्ड टू सेल देयर गुड्स टू द कंपनी एट लो प्राइसेस। अब जितने भी जो भी स्किल्ड लेबर थे जैसे क्राफ्ट पर्सन्स होते हैं उनको बेसिकली क्या प्रॉब्लम हो रही थी कि उन्हें गाँव छोड़ना पड़ रहा था। क्यों? उनको जबरदस्ती ये कहा जा रहा था कि तुम अपने जो भी गुड्स हैं उसे कंपनी को बहुत कम दामों पे बेचो। पीजेंट्स वर अनेबल टू पे द ड्यूज दैट वर बीइंग डिमांडेड फ्रॉम देम। जो वहां की जनता थी वो जो है उनके कर्ज को चुका नहीं पा रही थी जैसा कि उनको बोला जा रहा था या उनसे जितना डिमांड किया जा रहा था। आर्टिसनल प्रोडक्शन वॉज इन डिक्लाइन एंड एग्रीकल्चरल कल्टिवेशन शोड साइंस ऑफ कोलैप्स। अब क्योंकि ये जो क्राफ्ट पर्सन्स थे ये प्रोडक्शन नहीं कर रहे थे तो इस वजह से इनकी भी प्रोडक्शन में कमी आ रही थी। साथ ही साथ जो खेती का काम था उससे भी ऐसा लग रहा था कि जैसे बिल्कुल खेती भी खत्म होती जा रही है। Then in 1770, a terrible famine killed 10 million people in Bengal. About 1/3 of the population was wiped out. पर 1770 में क्या हुआ? बहुत ज्यादा जो है ये एक बीमारी फैल गई। फैमिन यानी बीमारी फैली जिसकी वजह से लगभग 10 लाख लोग बंगाल में मारे गए और एक तरह से कह सकते हैं कि एक तिहाई हिस्सा जो है पॉपुलेशन का वो पूरी तरह से खत्म हो गया। द नीड टू इम्प्रूव एग्रीकल्चर इफ द इकोनॉमी वॉज इन रुइंस कुड द कंपनी बी सर्टेन ऑफ इट्स रेवेन्यू इनकम। अब जिस तरह से इकोनॉमी जो है वो गिर रही थी तो क्या आपको लगता है कि कंपनी को जो है उतनी रेवेन्यू इनकम मिल पा रही थी जितनी वो चाह रही थी? Most company officials began to feel that investment in land had to be encouraged and agriculture had to be improved. अब ज़्यादातर company officials ये सोच रहे थे कि किस तरीके से ये जो land है इसमें investment को बढ़ावा दिया जाए, साथ ही साथ जो agriculture करने का तरीका है उसको भी improve किया जाए। How was this to be done? अब ये कैसे किया जाता? After 2 decades of debates on the question, the company finally introduced the permanent settlement in 1793. 2 दशक बाद जो है इसी बात पे बहस चलती रही, फिर जाके कहीं फाइनली जो है कंपनी ने डिसाइड किया कि ठीक हम एक परमानेंट सेटलमेंट करेंगे 1793 के अंदर। बाय द टर्म्स ऑफ द सेटलमेंट राजास एंड द तालुकदार्स वर रिकॉग्नाइज्ड एज जमींदार्स। अब इसमें जो सेटलमेंट होना था इसमें क्या कंडीशन लगाई गई कि जो राजा है या जो तालुकदार है वो सारे के सारे अब जमींदार माने जाएंगे। They were asked to collect rent from the peasants and pay revenue to the company. उन्हें लोगों से जो है पैसे कर रहे हैं, जो रेंट होता है वो इकट्ठा करना होगा और फिर जो है रेवेन्यू कंपनी को देना होगा। The amount to be paid was fixed permanently, that is, it was not to be increased ever in future. और जो अमाउंट बोला गया है वो एक जो पैसा दिया जाने के लिए बोला गया है वो पूरी तरह से फिक्स कर दिया था कि अब जो है ये इतना ही अमाउंट देना है और ये आगे कभी फिर बढ़ेगा नहीं। It was felt that this would ensure a regular flow of revenue in the company's coffers and at the same time encourage the jamindars to invest in improving the land. ये माना जा रहा था कि इस तरीके से जो कंपनी के पैसे हैं वो उनको कंपनी में एक रेगुलर फ्लो बन जाएगा और उनको लगातार रेवेन्यू आता रहेगा और साथ ही साथ जमींदार को भी एनकरेज करना था कि वो जो है अपनी लैंड में कुछ इम्प्रूवमेंट करे ताकि इन्वेस्टमेंट किया जा सके। Since the revenue demand of the state would not be increased, the zamindar would benefit from the increased production from the land. अब क्योंकि revenue की जो demand थी, जो state से मांगी जा रही थी, वो बढ़ाई नहीं जाएगी,
तो जमींदार बोल रहे कि अच्छा हमें खुद भी फायदा होगा, क्योंकि अगर पैदावार बढ़ेगी जमीन पे तो हमें तो उतना ही रेवेन्यू देना है, तो बाकी जो आएगा वो हमारे मतलब फायदे का होगा।